बाद देखो ना जब बीच में चलेगा, बीच में भी ब्रेक चलना है, एक ही बारी चलेगा, वैसा चलेगा नहीं आपको। TS7 में थोड़ा सा हो जाता है दिक्कत, ऐसे तो काम नहीं होता है। बंदे को पकड़ते पकड़ते इसमें दाग हो जाता है। ऐसा जो कंपनी चलाती है ना वो ब्रांड कंपनियाँ होती है।